हेलो नमस्कार। आप सबको पीटीजे भी खारामकर का नमस्कार। आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और बेल आइकन बटन को प्रेस करिए ताकि मेरा वीडियो अपलोड होते ही आपको सबसे पहले मिल सके। तो जब कभी बच्चों को खांसी आए तो गोली दवाई देते हो, इंजेक्शन लगवाते हो, डॉक्टर जो मेडिसिन देता है वो लेते हैं बच्चे, और उसको आप देते तो भी बच्चा ठीक नहीं होता है, खांसी ठीक नहीं होती, तो उसका गोली दवाई असर नहीं कर रही है। तो उसके लिए मैं आपको एक छोटा सा यूनिक और कारगर सिद्ध उपाय बताऊंगा। तो इस उपाय को कर लेंगे तो ये खांसी है ना, ये बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी और गोली दवाई असर करने लग जाएगी। तो आपको क्या करना है, रविवार के दिन, जब रविवार हो और उसको शुभ समय में, एक लजालू बूटी आती है, उसकी जड़ को निकाल करके आप घर ला करके गाय का कच्चा दूध, या गाय का ना हो तो कोई भी कच्चा दूध है ना, कच्चा दूध होना चाहिए, और गंगा जल से धो करके साफ कर लेना, फिर साफ पानी से धोना। फिर आप वहाँ बैठ करके, आप घर है वहाँ बैठ करके आप धूप दीप जलाना, और उसके ऊपर से आपको 51 बार निकालना है, उसके ऊपर से उस बूटी को निकालना, जड़ी को निकालना। और अपने जो इष्ट देवता हो तो उस इष्ट देवता का है या अपना कुल का देवता है ना, जिसको मानते हो उस देवता का स्मरण कर करके आपको निकालना है, और निकाल करके आपको उस जड़ को काले धागे में बांध करके उस बच्चे के गले में पहना देना। गले में पहनाने से बच्चा मतलब स्वस्थ हो जाएगा और खांसी ठीक होने लगेगी, गोली दवाई असर करने लगेगी। और ये मैं आपको आपके हित के लिए बता रहा हूँ। और आपको एक और बता दूँ, डिस्क्रिप्शन में प्ले लिस्ट के लिंक दे दिए, वहाँ जाके भी आप टच करके देख सकते हो। अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब करना, शेयर करना और बेल आइकन बटन को प्रेस करना। हरि ओम हरि ओम।